दोस्तों अगर आप भी अपनी गर्दन को चटकाते हो तभी आपकी हड्डियों में मौजूद ये बुलबुले फूटने लगते हैं जो कि चटकने की आवाज पैदा करते हैं, जिससे आपको बहुत मजा आता है। लेकिन क्या होगा अगर आपने अपनी गर्दन को बहुत जोर से मोड़ दिया? क्या इससे आपकी जान भी जा सकती है? चलिए देखते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप भी मानते हो कि आपके पापा किसी सुपर हीरो से कम नहीं है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए जानते हैं, क्योंकि जब हम अपनी गर्दन बहुत जोर से मोड़ते हैं तो ये हमारी खून की नसों को भी फाड़ सकता है, जिसकी वजह से हमारा खून हमारे दिमाग में जाने लगता है और एक जगह इकट्ठा होने लगता है। दिमाग में खून ना पहुँचने के कारण ये आपको पागल भी कर सकता है।